आप ऑनलाइन जो मीटिंग करते हैं अपने एंड्रॉयड मोबाइल के ज़रिए, आप जो मोबाइल से मीटिंग अटेंड करते हैं, उस मीटिंग को आप रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे? चाहे जूम एप्लीकेशन से करते हैं या गूगल मीट जैसे कोई एप्लीकेशन से अगर आप मीटिंग अटेंड करते हैं, तो वो मीटिंग को आप रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे? आज इसके बारे में बात करने वाला हूँ। तो सिंपली ज़्यादा बात नहीं करूँगा, मैं पहले ही चला जाता हूँ कि आप रिकॉर्डिंग पहले मैं दिखा देता हूँ कि आप अपने मोबाइल से बिना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए एक ऑप्शन है, जहाँ से आप मीटिंग को रिकॉर्ड कर सकते हैं। पहले आपका मोबाइल का जो ऑप्शन रहता है वो मैं दिखा देता हूँ। ये मेरा रियलमी का मोबाइल है और इसमें जो ऑप्शन है वो पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो ये मोबाइल का ऊपर से मैंने इसको स्क्रॉल किया, करने के बाद यहाँ पे ये जो डॉट जैसा ये ऑप्शन दिख रहा है, इसको आपको क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ पे ये ऑप्शन दिख रहा है स्टार्ट स्क्रीन रिकॉर्डिंग, ये एक ऑप्शन है, देख सकते हैं यहाँ पे ये दिख रहा है 1 2 3 करके। ये मेरा रिकॉर्डिंग जो है चालू हो गया। मोबाइल से आपका अगर मोबाइल में ऐसा कोई ऑप्शन है तो आप यहाँ से स्क्रीन रिकॉर्ड एक कर सकते हैं। अब दूसरा जो है मैं बता देता हूँ, 2 ऑप्शन मैं बताऊँगा, एक तो मैंने बता दिया और दूसरा जो वो है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अब दूसरा जो ऑप्शन है वो एक एप्लीकेशन है जो आप अपने मोबाइल पे इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद कुछ सेटिंग्स है जो आपको ऑन करना है। अगर वो आप ऑन करते हैं तो आपको ऑडियो वीडियो दोनों रिकॉर्डिंग होगा, हाई डेफिनेशन हाई क्वालिटी में रिकॉर्डिंग होगा। लेकिन एक चीज़ हो सकता है कि आप रिकॉर्डिंग नहीं होता है, उसका प्रॉब्लम मैं बता दूँ। एक तो जिनका ऑडियो रिकॉर्डिंग नहीं होता है उनका कुछ सेटिंग्स का प्रॉब्लम होता है, जो सेटिंग ठीक से नहीं करते हैं जिसकी वजह से प्रॉब्लम होता है। तो आपको सेटिंग ठीक से देख लेना है कि ऑडियो आपका कैसे आएगा, इसके लिए आपको सेटिंग ठीक से देखना है। और जिनका वीडियो नहीं आता है मैं उनको बता देता हूँ, मैं उनको दोष नहीं दे रहा हूँ कि आप सेटिंग ऑन नहीं की ये वगैरह वगैरह, ऐसा कुछ नहीं है। उसमें ये एक प्रॉब्लम है, मैं बता देता हूँ। जैसे आप लोग देखे होंगे कभी आप फ़ोनपे से अगर पेमेंट करते हो तो आप उस स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन करना और अपने फ़ोनपे से जब कोई पेमेंट करते हो उस टाइम पे आप रिकॉर्ड करना। देखना कुछ मोमेंट में होगा जहाँ पे ब्लैक हो जाएगा, आपको रिकॉर्डिंग करने नहीं देगा। ये बैंक से एक मतलब उनका सिक्योरिटी है, वो ये सिक्योर करने के लिए ये इस हिस्से में वो ब्लैक कर देते हैं, आप उसको रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। कभी कभी देखना कि बैंकिंग सेक्टर का अगर कोई आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो वो स्क्रीनशॉट नहीं होता। तो इस टाइप का कुछ कंपनी का भी वो अपना सिक्योरिटी की वजह से उस जगह पे आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करने नहीं देता है। ऑडियो आपका सुनाई देगा लेकिन वीडियो सुनाई नहीं देता है, ये एक प्रॉब्लम होता है। और दूसरी बात जो मैं बता दूं, जैसे अगर आप बड़ा बिजनेस से अगर कोई जुड़े हुए हैं, कोई आईबीसीज हैं, अगर उनका जो रेटिमेस का सेशन होता है अगर वो आप देखेंगे, अगर उसको आप रिकॉर्डिंग करना चाहेंगे तो आप देखना उनका ऑडियो रिकॉर्ड होगा लेकिन वीडियो रिकॉर्ड नहीं होगा। तो इस टाइप का अगर प्रॉब्लम आता है तो क्या प्रॉब्लम है वो मैंने क्लियर आपको ये वाला एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, एक्स रिकॉर्डर, ये वाला एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इस टाइप का कुछ इंटरफेस आपको शो होगा। यहाँ पे आपको सिंपली कुछ भी नहीं करना है, 2 एक ऑप्शन है जिस सेटिंग को आपको ऑन कर लेना है। पहले आपको चले जाना है सेटिंग में, यहाँ सेटिंग में आप चले गए। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे पहला ऑप्शन दिख रहा है ऑडियो सेटिंग का, तो इसको आपको ये 2 ऑप्शन है म्यूट और माइक्रोफोन का, आपको यहाँ पे माइक्रोफोन में रख देना है। माइक्रोफोन में आपको क्लिक कर देना है और ये जो है इसको आप अपने हिसाब से साउंड को आप मेंटेन कर सकते हैं। और तीसरा जो यहाँ पे ये दिख रहा है नॉइज़ रिडक्शन का, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो जो बैकग्राउंड नॉइज़ रहते हैं, जो कुछ आप बात कर रहे हैं इसके पीछे का जो कुछ आवाज़ आता है ना, साउंड वगैरह आता है, तो उसको थोड़ा बहुत वो रिड्यूस करता है। तो ये आप ऑन करके रख सकते हैं। ये हो गया एक सेटिंग मैंने बता दिया। दूसरा यहाँ वीडियो सेटिंग का, यहाँ पे देख रहे हैं वीडियो सेटिंग का ये जो रेजुलेशन है, यहाँ पे बहुत सारा रेजुलेशन आप अपने हिसाब से अगर हाई डेफिनेशन का करना है तो आप 1080p में रख सकते हैं, उससे भी कम रख सकते हैं। आपको जिस तरीके जिस डेफिनेशन में आपको जिस डेफिनेशन में चाहिए आप उसको रख सकते हैं। तो ये मैं 1080p करके ये रख दिया। बस ये 2 चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। अगर आप ये माइक्रोफोन रखते हैं तब आपका ऑडियो का प्रॉब्लम सॉल्व होगा। जिनको ये प्रॉब्लम आता है कि ऑडियो मेरा सुनाई नहीं दे रहा है तो वो क्या म्यूट करके रख देते हैं, माइक्रोफोन में रहता ही नहीं उनका, तो इसीलिए उनको ऑडियो सुनाई नहीं देता है, ये उनका प्रॉब्लम है। और ये वीडियो का हो गया। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है, जैसे यहाँ से आप कैमरा ऑन कर सकते हैं, यहाँ स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं, ब्रश का ये ऑप्शन है, तो ये आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन नॉर्मली अगर आपको किसी मीटिंग वगैरह को रिकॉर्डिंग करना है तो ये 2 चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। वीडियो का क्वालिटी आपको जैसा रखना है वो आप रख सकते हैं। और दूसरा जो है आपको ये ऑडियो सेटिंग के ऑप्शन में ये 2 चीज़ माइक्रो और म्यूट में आपको ध्यान रखना है, माइक्रोफोन रखना है, तभी जाके आपका ऑडियो जो है वो रिकॉर्ड होगा, नहीं तो रिकॉर्ड नहीं होगा। तो गाइस वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो में लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो पे।